हाय गाइस देखिए, इस इंसान ने हमारा जीना हराम कर रखा है। इतने तेज तेज खराटे ले रहा है कि हमें सोने ही नहीं दे रहा है, डिस्टर्ब करके रख दिया। सुनिए देखिए, ये खराटे ले रहा है, ढेकार मार रहा है। रीवा के जगह पे वो रीवा कैंसिल कर दिया था, उसके जगह पे दूसरा ट्रेन दिया है और स्पेशल दिया है, स्पेशल। सुनिए खराटे, ये स्लो हो गया। और भी है मगर देखिए, ये खराटे ले रहा है, हमारा जीना हराम कर रखा है, सोने ही नहीं दे रहा हमें। अपने तो नींद के मजे ले रहा है, बताइए।